अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो है दम पुख्त बिरयानी, और ये बहुत सिंपल मसालों के साथ मैं आपको बनाना सिखाऊंगी और यकीनन ये रेसिपी आपको पसंद आएगी। ये रेसिपी आपको पसंद आए तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने 1.5 कप मैंने दही लिया है। दही को एक बाउल में डाल लें। इसको अच्छी तरह से हम फेंट लेते हैं। अब इसमें मसाले ऐड करेंगे हम। 1 टेबल स्पून इसमें मैं अदरक शामिल कर रही हूँ। 1 टेबल स्पून इसमें लहसुन। ये तकरीबन पौना कप ये प्याज है। ये मैंने 4 अदद तकरीबन प्याज ली थी। इनको मैंने घी में ब्राउन कर लिया है। इसको हम दही में ऐड करेंगे। 2 टेबल स्पून इसमें मैं ऑयल शामिल कर रही हूँ। मसाले हम इसमें डालेंगे। 1 टेबल स्पून में इसमें नमक ऐड कर रही हूँ। 1 टेबल स्पून इसमें सुर्ख मिर्च ऐड कर रही हूँ। 1/2 टेबल स्पून इसमें गरम मसाला। 1/2 टेबल स्पून इसमें धनिया पाउडर और 1 पिंच में इसमें दालचीनी पिसी हुई वो डाल रही हूँ। चिली फ्लेक्स डालेंगे थोड़े से। ये आप अगर तेज मिर्ची खाते हैं तो आप ज्यादा डालें। मैं इसमें बहुत 1/4 टेबल स्पून जो है वो ऐड कर रही हूँ। इन मसालों को जरा अच्छी तरह से मिक्स कर लें। 1 किलो इसमें मैंने चिकन लिया है। इसको अच्छी तरह से मैंने वॉश कर लिया है। ये इस दही में डालेंगे। अच्छे से इसको आप मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद आधे घंटे के लिए हम इसको मैरिनेट करेंगे ताकि मसाला जो है वो अच्छी तरह से चिकन में जज़ब हो जाए। बिरयानी का ये दम पुख्त बिरयानी का फर्स्ट पार्ट जो है वो मैंने आपको दिखा दिया है। मैरिनेशन करके हमने चिकन को आधे घंटे के लिए रख दिया है। दूसरी साइड पे हम ये कढ़ाई में मसाला जो है वो अपना फ्राई करेंगे। और ये मैंने 1 कप ऑयल लिया है इसमें, और इसमें जो मसाले मैं शामिल कर रही हूँ वो मैं आपको जरा डिटेल से दिखाती हूँ। ये देखिए, ये मैंने बड़ी इलायची है 1 अदद। इसको मैंने थोड़ा सा खोल लिया इस तरह से ताकि इसका मसाला जो अच्छी तरह से शामिल हो जाए। और ये दालचीनी का 2 टुकड़े दालचीनी के छोटे साइज के, और ये मैंने इसमें साथ लिया है बादियान के फूल हैं। ये भी छोटे हैं, छोटे साइज के हैं, टूटे हुए हैं। इसमें 2-3 पत्ते ये शामिल कर दें। और छोटी इलायची है 3 से 4 अदद। और ये जीरा है, सफेद जीरा, ये मैं डाल रही हूँ इसमें। ये मसाला ऑलमोस्ट हो गया है ये हमारा फ्राई। अब मैं इसमें दही और चिकन जो है वो शामिल करूंगी इसमें। ये गोल मिर्ची हैं, ये तकरीबन 8-10 अदद हैं। इनको मैं शामिल कर रही हूँ बीच में। 4 अदद ये टमाटर है, इनको मैंने बारीक चॉप कर लिया था। फिर थोड़ा सा मैं हाई करूंगी। कढ़ाई का कैप जो है ये बिल्कुल ऊपर रख देंगे। तकरीबन 10 मिनट के लिए इस मसाले को हमने पकाना है ताकि चिकन जो है वो अच्छी तरह से गल जाए और मसाला जो है वो अच्छी तरह से हमारा बिल्कुल मिक्स हो जाए और रेडी हो जाए। हमारा दम पुख्त बिरयानी का मसाला जो है वो तकरीबन रेडी होने वाला है। ये देखें, बहुत खूबसूरत सा कलर है। ये देखें मसाले का। चिकन भी तकरीबन गल गया हुआ है अच्छी तरह से। 4 से 5 मिनट ये तकरीबन और हम इसको पकने देंगे। फिर इंशाल्लाह हम इसको मिक्स करेंगे, चावलों की लेयर्स बनाएंगे।
हमारा मसाला जो है ये बिल्कुल दम बिरयानी का रेडी हो गया है। चावल हमने पहले से ही एक कनी उबाल के रखे हुए हैं। अब हम इनकी लेयरिंग जो है वो बनाएंगे। हमने हल्का सा ऑयल लगा लेना है। फर्स्ट स्टेप में हमने इस तरह से करना है, थोड़ा सा मसाला डालेंगे और थोड़े से चावल और उनको मिक्स कर लेंगे जरा। सबसे नीचे वाली जो लेयर होगी उसमें आप मिक्स कर दें। ताकि जो सबसे नीचे हो चावल उन पे भी मसाला जो है वो अच्छी तरह से लगा हो। अब हम पहले सिंपल जो चावल है हमारे उनकी लेयर बनाएंगे। चावल देखिए जो मैंने बॉईल किए वो बिल्कुल अलग अलग हैं, कोई जुड़े हुए नहीं है चावल। और एक कनी छोड़ के मैंने इसको बॉईल कर लिया था चावलों को। अब इसके ऊपर मसाले की लेयर बनाएंगे। ये देखिए ये पुदीना और धनिया, मैंने सब्ज मिर्ची हैं 2-3, इनको मैंने बारीक काट लिया है, ये हम डालेंगे इसमें। अब इसके ऊपर दोबारा चावलों की लेयर। अगर आप ज्यादा मसाला पसंद करते हैं तो हल्का सा आप मसाला जो है वो भी चावलों पे स्प्रिंकल कर सकते हैं। गरम मसाला थोड़ा सा मैं ऐड कर रही हूँ। ये बाकी मसाला जो है ये मैंने सारा इसमें चला दिया। ये धनिया, सब्ज मिर्ची और पुदीना। मेरी राइस जो है वो हम बाकी इसके ऊपर फैला देंगे। लेमन जूस में इस पे डालूंगी 2 लेमन जूस, 2 अदद लेमन ही है उसके मैंने, या 2 जो है टेबल स्पून जो है उसके लेमन जूस के वो डाल लें। वो है जर्दा रंग। नहीं डालूंगी और ना ही पानी में मिक्स करूंगी। इसी तरह से आप चावलों के ऊपर फैला दें। इसके अलावा मैं सुर्ख जो कलर है, फूड कलर, वो भी यूज कर रही हूँ। पानी इसके ऊपर मैं डाल दूंगी। इसके ऊपर मैं वेट भी रख दूंगी ताकि ये जो ढकना है ये जरा टाइट हो जाए। दम पुख्त बिरयानी जो है ये मैंने दम पे लगाया था, तकरीबन 10 मिनट गुजर चुके हैं। इसका दम खोलते हैं हम। बहुत खूबसूरत कलर लग रहे हैं इसमें, खुशबू बहुत जबरदस्त आ रही है। इसको जरा मिक्स कर लेते हैं। ये देखें, देगचे को मैंने एहतियात से जरा घुमा लिया है ताकि मैं अच्छी तरह से इसको मिक्स कर सकूं। हमारी दम पुख्त बिरयानी जो है ये बिल्कुल तैयार हो गई है, ये देखें, और बहुत खूबसूरत कलर। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह ये आपको बहुत पसंद आएगी। और बहुत ज़्यादा स्पाइसेस की भरमार नहीं है इसमें, बहुत ज़बरदस्त है मसाले इसमें सारे।
और आप इसको लाइक करें ज़रूर और शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बहुत शुक्रिया।